के दिन यहाँ पे पहलवानों की लड़ाई चल रही थी और पहलवान हराता जा रहा था ये वाला पहलवान, और बाद में ये ट्रॉफी भी जीत लेता है। वहीं पे हमारा कालिया वो आया हुआ होता है, वह उससे लड़ने के लिए वहाँ पे चला जाता है। बाद पहलवान कालिया को देखकर बहुत जोर जोर से हंसने लग जाता है और उसकी हाइट नापने लग जाता है और बाद में उनमें लड़ाई शुरू हो जाती है। तभी हमारा वहाँ पे भीम पहुंच जाता है और उस पहलवान को गिरा देता है और कालिया उसको हरा देता है। और बाद में ये पहलवान और आ जाता है और हमारा कालिया अपनी नाड़ को खिटका कर बाद में उससे लड़ने के लिए बहुत सारे पहलवान आ जाते हैं। तो हमारे भीम को गुस्सा आ जाता है और वह सभी को पीटने लग जाता है और सभी को पीट पीट के इधर गिरा देता है और बाद में हमारा कालिया और भीम जीत जाता है और उनको ट्रॉफी दे